Okay, but good morning, students. Now look at everyone. Yesterday we discussed about stack, और हमने ये discuss किया था कि stack is a data structure in which last in first out implemented. It means the value that is enter in the last will be deleted first. Now there is a two more concept in this. One is called this is called infix. Infix means whenever we are implementing any type of calculation in computer separate the value and symbols. For example, here is 10 plus 20, but when it execution will be there, it will be like this. In computer processor, it will be 10, 20, then plus. It means the operator like plus or minus will be go in this side or in this side. After that, in computer processor, execution will be there. So when we shift these plus or minus symbols in the right or left side, this is called infix. So in your program, equation will be given there and you will have to apply infix. Infix is of two type, prefix and postfix. Excuse me, sir. Yes, madam. Sir, Diksha ko enter kar lo. Now look at here. Prefix means this operator will be come before the values. Suppose values A plus B. It means plus symbol will come before the values plus A and B. This is called a prefix. But when the first value come and after that symbol, this is called postfix. For example, A plus B, and we shift this plus symbol after the value, it is A B plus, and this is called a postfix. So this postfix is in our syllabus. Prefix is not in our syllabus. It means question will be given there and you will have to shift all the symbol to the right hand side of your values. Now look at here. I'm taking one example. A plus B divide by C. Now in place of one symbol here, we have two symbols. How to solve this type of problem? Okay, beta, in a computer, we apply Bandmas rule, bracket first, exponent, then division, multiplication, and addition and subtraction. Here plus and minus symbol having equal preference, division and into equal preference, but division and multiply will be before plus and minus. So look at here, A plus B divided by C. It means here we will solve division first. ओके तो आपने क्या करना है यहां पे लिखना है पहले पहले आपने इसको कुछ एक्स्ट्रा ब्रैकेट्स लगा देने हैं इसमें तो अगर मैं इसको पहले मैंने सॉल्व करना है डिवीजन प्रेफरेंस होती है एज कंपेयर विद एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन और उसके बाद क्या सॉल्व होगा प्लस तो ये बाद में होगा ठीक है तो इससे आपने एक्स्ट्रा ब्रैकेट्स लगा देने हमेशा अब आपने क्या करना है इसको लिखने हैं सीरियल नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6 लाइक दिस हियर इज द एलिमेंट और वैल्यू सो इन बिगिनिंग इट इज ब्रैकेट क्लियर नाउ देयर आर
we know that in stack we have two processes. One is called push and another is called pop. Okay? When bracket will be closed, उस समय आपने pop apply करना है. और बाकी सभी cases में क्या होगा? Push. So here is action is, this is bracket start. You will write here push. Now after that there will be stack. Now element is bracket, you will take here bracket as it is. Second is A, again push, bracket यहीं पे रहेगी, यहां पे आपने value ले लेनी है, value इधर चले जाएगी. ठीक है, सिर्फ यहां पे साइड में क्या लेनी है, variables like A, B, C, like this. ठीक है, और यहां पे क्या लेने है, brackets लेनी है, operators लेने हैं, जब plus symbol आएगा, ठीक है, division symbol आएगा, वो इस साइड लेना है आपने. उसके बाद next is we have plus. Plus is again push bracket plus or A as it is. Then again bracket, again push bracket plus bracket A will be here. Then there is B. There is push bracket plus bracket. यहां पे क्या आ गया बेटा? A B. Then here is division. It is push bracket plus bracket division. Then it is A B as it is. Path clear हो रहा है बेटा? Then C. Again push bracket plus bracket division और यहां पे C है, C उधर जाएगा, A B C. Now number 8 बेटा, जब bracket close होनी है, clear? अब bracket close हो गई तो it is called pop. अब इस स्टेप को बड़ा ध्यान से देखना. आपने क्या करना है, हमारे पास वैल्यू थी ए बी सी, पहले वैल्यू थी हमारे पास, अब ये ब्रैकेट क्लोज हुई, ब्रैकेट प्लस ब्रैकेट डिवीजन और ब्रैकेट क्लोज हुई, तो आपने क्या करना है, ये ब्रैकेट, ये डिवीजन और ये ब्रैकेट यहां से हटा देना है. ब्रैकेट चले गई इस साइड. जब ब्रैकेट्स का पेयर बन गया तो आपने क्या करना, एक ऑपरेटर जो लेटेस्ट ऑपरेटर है वो उस साइड डाल देना. सी ये सुन, नहीं ब्रैकेट हटा देनी ना, ये एक ब्रैकेट ऑलरेडी थी, ब्रैकेट हमारे पास एक ब्रैकेट और आ गई यहां से, ठीक है, तो वो पेयर बन गया, ब्रैकेट हटा देनी, ब्रैकेट को लिखना नहीं आपने, ठीक है, ब्रैकेट को नहीं लिखना. उसके बाद नंबर 9 पे एक और ब्रैकेट आ गई, तो अब हमारे पास ये भी पॉप बन गया. अब ये देखो बेटा, यहां पे प्लस सिंबल है, तो यहां पे प्लस था, यहां पे ब्रैकेट प्लस और ब्रैकेट जब पेयर बन गया ना, तो यहां से ये हटा दिया आपने, यहां पे रह गया ए बी सी ब्रैकेट प्लस और ये एम्प्टी हो गया, हैश लगा दो या एम्प्टी हो जाएगी. तो आपके पास आंसर बन गया ए बी सी डिवीजन प्लस, ये आंसर है इसका. तो अब हम क्या करते हैं, इसका एक मिनट, हम मैं फिर से इसको फिर से डिस्कस करूंगा बेटा, ठीक है. अब अगर हम इसको वी टेक शॉर्टकट मेथड, ठीक है, कि अगर हम ले लेते हैं कि ए बी सी डिविजन एंड सी, मुझे पता है कि सबसे पहले आई विल सॉल्व डिविजन, तो मैं अगर इसको ऐसे लिख दूं ए प्लस बी सी डिविजन, ठीक है, गुणकिरत गुणकर, ये एक बार हमने शिफ्ट कर दिया ना इसको, अब सेकंड टाइम शिफ्ट नहीं करना. अब हमारे पास क्या रह गया था, प्लस, तो ए बी सी ब्रैकेट प्लस, देखो आंसर सेम आ रहा है.
Reason is, this is a shortcut method. If you have such a knowledge, you can easily solve this. But this is 100% give correct result. पर उससे क्या हो गया, यू शुड हैव टू डू स्टेप वाइज, करना इस तरीके से चाहिए आपको. जो तो मैं इसी एक और क्वेश्चन लेता हूं. राइट स्टूडेंट्स, एनी डाउट इन दिस? यस दीक्षा सर, वो नीचे वाले कंटेंट विजिबल नहीं थे तो कैमरा मूव कर दो ना. विजिबल बेटा? यस सर. ओके, मैं एक क्वेश्चन फिर से करवा रहा हूँ ताकि आपका कंसेप्ट क्लियर हो. Now steps are, apply extra brackets, okay? Then bracket will close, there will be pop, rest of time, it will be always push. और जब bracket close होनी है तो एक symbol आपने उस side shift कर देना है और साथ में उसकी bracket भी खत्म कर देनी है. इसमें से बुक में से देख लेते क्वेश्चन को. लेट अस टेक ए वन राइट डाउन. कन्वर्ट द फॉलोइंग इन फिक्स इनटू पोस्ट फिक्स. Convert the following infix into postfix. So I take three variables. So according to the So, first of all, apply extra brackets. So, into division. So, we will solve into first. So, here is x into y minus g. Here we will solve into first. And after that, division. So, division sabse last mein aap isko solve karoge. To humare paas equation ye ban gayi. Now, serial number और step भी लिख सकते हो आप, इसको serial number भी लिख सकते हो. 1, 2, 3 here is element. सबसे पहले bracket है, then bracket है, then x है, then into है, then y ब्रैकेट माइनस जी एंड ब्रैकेट. नाउ एक्शन, हियर इज पुश एक्शन विल बी देयर, अगेन पुश. हियर ब्रैकेट इज क्लोज्ड सो इट विल बी पॉप. देन माइनस सिंबल इज देयर, इट इज पुश. Push
एंड एट द एंड इट विल बी पॉप. नाउ स्टैक और एट द एंड यू कैन राइट वैल्यू और एक्सप्रेशन. वैल्यू और एक्सप्रेशन, वैल्यू एंड वैल्यू और एक्सप्रेशन. सो फर्स्ट ब्रैकेट, ब्रैकेट यू विल राइट हियर. इन एक्सप्रेशन देयर विल बी नो एनी वैल्यू. नेक्स्ट इज अगेन ए ब्रैकेट, सो हियर विल बी ब्रैकेट एंड ब्रैकेट. कोई बात नहीं, दो ब्रैकेट है ना यहाँ पे, दो बार ठीक है. एंड देन देयर इज ए एक्स, तो हियर ब्रैकेट ब्रैकेट एक्स यहाँ पे आएगा. देन इनटू सिंबल, ब्रैकेट ब्रैकेट इनटू, देन यहाँ पे एक्स एज इट इज आएगा. देन वाई, ब्रैकेट ब्रैकेट इनटू, और यहाँ पे क्या आ गया, एक्स वाई. देन पॉप है तो यहाँ पे एक ब्रैकेट थी, ठीक है, ये सिंबल यहाँ से हट जाएगा और साथ में ब्रैकेट भी हट जाएगी. तो हियर इज एक्स वाई इनटू. नाउ नेक्स्ट इज देयर इज ए माइनस सिंबल, सो ब्रैकेट एंड माइनस एक्स वाई इनटू एज इट इज. देन इज वैल्यू है, द वेरिएबल इज देयर, ब्रैकेट माइनस एक्स वाई इनटू एंड वैल्यू इज जी. सो वेरिएबल हमने उस साइड शिफ्ट करना है. हाँ तो कोई बात नहीं, ऐसे ऐसे जैसे जिस सीरी ऑर्डर में उसी सीरी ऑर्डर में रखना हमने इसको, ठीक है. अब उसके बाद ब्रैकेट क्लोज है तो ये माइनस सिंबल उधर चला गया, यहाँ पे क्या रह गया, एम्प्टी. तो आंसर इज एक्स वाई इंटू जी एंड हियर सिंबल इज माइनस. तो इसको शॉर्टकट मेथड से डिस्कस करते हैं कि अगर ये शॉर्टकट मेथड लगाया होता हमने तो हमें पता है एक्स इंटू वाई माइनस जी, हमें इनटू सॉल्व करना है ना पहले, तो शिफ्टिंग हमेशा एक बार होगी ना, तो शिफ्ट होकर इधर आ जाएगा इसके आगे. तो एक्स वाई इनटू, ठीक है, उसके बाद जो इसकी शिफ्टिंग होगी तो एक स्टेप आगे जाएगा. तो एग्जैक्टली इट इज सेम, ठीक है. शिफ्टिंग सिर्फ एक बार करनी है, बार बार नहीं करनी है. ओके क्लियर स्टूडेंट्स, इन केस यू हैव एनी डाउट रेज योर हैंड्स बेटर. संभव, यस बच्चे. सर एग्जाम में शॉर्टकट मेथड लगा सकते हैं? नहीं बेटा, यू विल हैव टू अप्लाई द डिटेल मेथड, बट शॉर्टकट मेथड यू कैन चेक द योर आंसर, अदरवाइज द लॉन्ग मेथड. सो नेक्स्ट इज लिटिल बिट बिग क्वेश्चन, क्योंकि यहाँ पे तो देर आर थ्री वेरिएबल्स ओनली. तो अब हम कर रहे हैं थोड़ा सा वेरिएबल्स भी जिसमें ज्यादा है. Okay, write down. Convert the following into postfix. A plus B into C divided by D. Okay, so there's a मैंने कहा था कि माइनस डिवीजन एंड इनटू सिंबल इक्वल प्रेफरेंस. अब सॉल्व कैसे करना है, जो पहले आएगा उसको पहले सॉल्व करना है. इसका मतलब यहाँ पे इनटू पहले आ रहा है तो इनटू को पहले आपने सॉल्व करना है. तो आपकी इक्वेशन थी हमारे पास ए प्लस बी, तो ब्रैकेट ये ऑलरेडी लगी हुई ब्रैकेट है, इनटू सी डिवाइड बाई डी. इसका मतलब हमने इनटू सिंबल को पहले सॉल्व करना है,
एक वैल्यू ये है, एक वैल्यू ये है, इसमें इनटू है, तो नाउ ब्रैकेट पहले इसमें लगानी है, क्लियर बेटा? ये एक वैल्यू ये हो गई, एक वैल्यू ये हो गई, ठीक है, इन इन इसको सॉल्व कर लिया, क्योंकि ये कंबाइंड वैल्यू है, ब्रैकेट लगी हुई ना, तो कंबाइंड वैल्यू इसको सॉल्व किया, एंड देन एट द एंड ये वाला सॉल्व होगा। नाउ अगेन स्टेप्स और सीरियल नंबर, now the values or element, here is bracket, bracket and then bracket, three brackets, okay, then a plus b, then bracket close into c, bracket close, division d and then bracket close. Here will be action, so here will be push, yahan pe bracket close hai, it will be pop, then push, push, then bracket is closed here after c, then bracket is closed, so it will be pop, then push, push, and at the end it will be pop. Now stack, to bracket hai aur yahan pe aayegi aapke paas value, you can write value likh sakte ho aap, expression likh sakte ho aap isko. So here will be bracket, then again bracket, second bracket, तो यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं आएगी अभी, then third bracket, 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 then variable, so bracket, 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 variable will be here, then plus bracket, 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 plus a as it is, then b, ठीक है, तो bracket, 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 plus a b, हाँ वो मैम यहाँ पे नंबर सिक्स पे, यहाँ कौन से, नहीं बेटा यहाँ पे आएगा ना, देखो यहाँ पे बी तो यहाँ पे एंट्री हो रही है ना, ये देखो इधर उसके सामने दिख रहा है ना, बी तो भी आया नहीं था ना, ठीक है, जिस सीक्वेंस में आएगा उसी सीक्वेंस में लिखना है, देन देयर इज अ पॉप, अब पॉप में क्या होगा, एक सिंबल उधर ले जाना है और ब्रैकेट हटा देनी है, तो यहाँ पे रह जाएगी देयर आर, देयर विल बी टू ब्रैकेट ए बी प्लस, then into the bracket, bracket into a b plus, then this is c, so bracket, bracket into a b plus c, then bracket close, so into symbol shift, so a b plus c into, then division symbol bracket division a b plus c into, then variable is here, so bracket division a b plus c into, then division, then bracket close, kya hua, ha d ki value aapke paas bracket aapki, ek minute aapki bracket, ha yahan pe d aayega, और ब्रैकेट लास्ट में जो डिवीजन, इससे क्या होगा, ये एम्प्टी हो जाएगा और डिवीजन कुछ लाइन में छिपेगा, ए बी प्लस सी इनटू डी एंड डिवीजन, तो अगर आप इसको सॉल्व करो तो हमें पता था कि ए और बी ब्रैकेट में हैं, तो ए बी प्लस ऐसे ही होगा, ठीक है, और इसके बाद सी के बाद इनटू और उसके बाद डी डिवाइड, ये एग्जैक्ट सेम फिगर सेम बन रहा है एग्जैक्टली, ठीक है, सो नाउ नेक्स्ट इज
स्टूडेंट्स एनी डाउट? संभव एनी डाउट बेटा? नो सर. नेक्स्ट इज कन्वर्ट द फॉलोइंग इनटू पोस्टफिक्स. A into bracket start B plus bracket C plus D into E plus F divide by G, then bracket close into H. हमें यहाँ पे बस एक एक्स्ट्रा ब्रैकेट लगानी पड़ेगी. देखो ये ब्रैकेट तो एंड में क्लोज हुई हुई है, तो इन बिटवीन यहाँ पे प्लस सिंबल था, यहाँ पे इनटू सिंबल है और यहाँ पे डिवीजन सिंबल है. तो अकॉर्डिंग टू द रूल डिवीजन और इनटू इसको प्रेफरेंस मिलेगी एज कंपेयर विद प्लस सिंबल, और इनमें से जो पहले आएगा वी विल सॉल्व फर्स्ट. ठीक है, तो आई एम राइटिंग दिस इक्वेशन अगेन. Then we will put extra brackets. अब extra spaces look at here. तो हमने into को पहले solve करना है. तो एक आएगी ब्रैकेट यहां पे, एक आएगी ब्रैकेट एक्स्ट्रा यहां पे. ठीक है, एंड आफ्टर दैट हमने डिवीजन को सॉल्व करना है. तो डिवीजन के लिए एक आपके पास वैल्यू ये है, एक वैल्यू ये वाली है. ठीक है, तो एक ब्रैकेट आएगी यहां पे, एक ब्रैकेट आएगी यहां पे, और उसके बाद प्लस बी पे आपके एक्स्ट्रा डाल भी तो कोई फर्क नहीं पड़ना उसका. ठीक है, अब हमारे पास इक्वेशन एक ये बन गई. तो आप एक इसको सॉल्व कर लोगे, तो एक आप इसको सॉल्व करोगे और एट द एंड आप एक इसको, तो अगर वो लगाएंगे भी नहीं तब भी वर्क कर जाएगा. ठीक है, तो लगा दीजिए. ओके, नाउ स्टेप्स. Here is the elements A into bracket bracket, then B will be there, then plus, then bracket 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 C plus D bracket into then bracket, then E, then plus, then F, then one bracket, then division. बेटा उसके बाद हम बाद में इसको कंटिन्यू करेंगे, नीचे स्पेस नहीं है. तो अब नाउ नेक्स्ट इज एक्शन. हियर विल बी पुश.
After D, there is a bracket is closed. It will be pop. Then push. After F, there is bracket is closed. Pop. Then push. अगर आप एक्स्ट्रा ब्रैकेट अगर उसको बेटा सॉल्व करना कर सकते हो क्योंकि इसलिए था क्योंकि इसने अगर एंड में अगर आप ना भी लगाओ तब भी सॉल्व होना क्वेश्चन पर अकॉर्ड हमें लगानी चाहिए ब्रैकेट ठीक है किसमें ये दो एफ के बाद आपके पास एक दो ब्रैकेट्स है तो हियर विल बी पॉप नाउ हियर विल बी द स्टैक एंड हियर इज ए एक्सप्रेशन ऑफ वैल्यू So here will be A. आपने पहले ब्रैकेट ब्रैकेट से ही शुरू करना है ठीक है बिगिनिंग में ब्रैकेट और एंड में ब्रैकेट लगानी है आपने ठीक एंड आफ्टर दैट इनटू सिंबल है आपके पास तो इनटू सिंबल क्योंकि मैं यहाँ पे ब्रैकेट अज्यूम करके चल रहा हूँ ठीक है बेटा हाँ क्योंकि अदरवाइज प्रॉब्लम आएगी आपको ठीक है तो यहाँ पे सबसे पहले मैं ब्रैकेट ही ले रहा हूँ ब्रैकेट देन ए साइड में ले रहा हूँ देन इनटू सिंबल ब्रैकेट एंड इनटू ले लिया देन अगेन ब्रैकेट स्टार्ट है तो ब्रैकेट हाँ तभी मैंने कह दिया ब्रैकेट तभी मैंने एक्स्ट्रा ब्रैकेट यहाँ पे लगा दी है वो स्किप हो गई थी मैंने लगा दी यहाँ पे एक ब्रैकेट और एक ब्रैकेट आपने स्टार्टिंग और क्लोजिंग में करनी है वो एक स्टेप स्किप हो गया ना तभी मैंने बाद अदरवाइज एक स्टेप नंबर वन में सिर्फ ब्रैकेट आनी थी स्टेप नंबर टू में ए जाना था उधर ठीक है क्लियर बेटा नाउ नेक्स्ट इज हियर विल बी ए ब्रैकेट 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 देन अगेन ब्रैकेट है बी वैल्यू विल बी देयर प्लस सिंबल देन आफ्टर प्लस देयर इज अ ब्रैकेट देन अगेन ब्रैकेट Again, after two brackets, three, eight, again, eight, third bracket. Then C. After that, plus symbol. A, B, C. Then D will be there. देन ब्रैकेट क्लोज तो ये जो प्लस सिंबल है उस साइड में शिफ्ट कर देना आपने देन ब्रैकेट इनटू ब्रैकेट ब्रैकेट प्लस ब्रैकेट और ये ब्रैकेट हटा देनी यहां से तो ये रह गया ए बी सी डी प्लस दो यहाँ पे हाँ एक ब्रैकेट के लिए टू ब्रैकेट ठीक है नाउ आफ्टर दैट देयर इज इनटू सिंबल A B C D plus ये प्लस सिंबल तो शिफ्ट हो गया ना ब्रैकेट आ गई थी ना ब्रैकेट क्लोज हुई थी ना तभी शिफ्ट हुआ ब्रैकेट जब भी क्लोज होनी है जब पॉप होगा देन यू विल शिफ्ट नाउ हियर इज आफ्टर इनटू देयर इज अ ब्रैकेट तो ब्रैकेट into bracket bracket plus bracket bracket into bracket a b c d plus then there is a symbol then value is e next is There is a plus symbol, plus इधर आ जाएगा E as it is. Then F, F उधर चला जाएगा ये as it is रहेगा तो A, B, C, D plus E
एफ, अब एक ब्रैकेट क्लोज होगी पहले, तो ये प्लस सिंबल उधर जाएगा, तो यहां पे रह जाएगा तो ए बी सी डी प्लस ई एफ और प्लस, और एक और ब्रैकेट क्लोज हुई तो इनटू सिंबल भी उधर चला जाएगा, तो ब्रैकेट इनटू ब्रैकेट ब्रैकेट प्लस ब्रैकेट, और यहां पे चला गया ए बी सी डी प्लस ई एफ प्लस एन इनटू, स्टेप नंबर 20 में फिर से लिख रहा हूं, 20 में था ब्रैकेट थी और यहां पे पॉप हुआ था, यहां पे वैल्यूज थी ब्रैकेट इनटू ब्रैकेट ब्रैकेट प्लस ब्रैकेट, और एक्सप्रेशन थे ए बी सी डी प्लस ई एफ प्लस इनटू। अब उसके बाद हमारे पास नंबर 21 पे ब्रैकेट, आपके पास दो ब्रैकेट हो चुकी थी, एक और डिविजन सिंबल इज हियर, देन दिस इज पुश, तो इन ब्रैकेट इनटू ब्रैकेट ब्रैकेट प्लस ब्रैकेट डिविजन, ये आपका एज इट इज रहेगा। 22 पे जी विल बी देयर, ये आपका एज इट इज यहां पे हो गया ए बी सी डी प्लस ई एफ प्लस इनटू जी। नाउ नेक्स्ट इज आफ्टर दैट देयर विल बी ए पॉप, पॉप से क्या होगा एक ब्रैकेट उधर चली जाएगी, तो ब्रैकेट इनटू ब्रैकेट ब्रैकेट प्लस रह जाएगा, तो यहां पे हो जाएगा ए बी सी डी प्लस ई एफ प्लस इनटू जी एंड डिवीजन। और 24 के ऊपर आपके पास है